ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. 7 दिवसांपूर्वी भल्यापाटे उलासनगरचे माजी नगरसेवक महादेव सोनवणे यांना हृदयाचा तीव्र झटका आला. एंजियोग्राफी केल्यावर त्यांच्या हृदयात जवळपास लांब लचक रक्ताची गाठ 99% बंद असलेली आढळून आली. अशा अवस्थेत दाखल करण्यात आलेले सोनावणे यांना मृत्यूच्या दरवाजात सोडून देण्याऐवजी डॉक्टरांनी तात्काळ ऑपरेशन थिएटरमध्ये घेऊन यशस्वी हृदय शस्त्रक्रिया करून अवघ्या सात दिवसात त्यांना त्यांच्या पायावर उभे करण्याचा वैद्यकीय के चमत्कार केल्यामुळे मॅक्स लाईफ रुग्णालयाचे डॉक्टर नितीन रेड्डी महेश मुळे जफर अहमद विजय गुप्ता जितेंद्र मिश्रा यांच्यावर सर्व स्तरातून कौतुक होत आहे मेरा नाम डॉक्टर नितीन कुमार रेड्डी आहे मैं इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ मैं फुल टाइम एच एन सर एच एन रिलायंस फाउंडेशन हॉस्पिटल मरीन लाइन्स में काम करता हूँ और मैं यहाँ पे नज़दीक में ही मेरा घर है इसके लिए मैं शाम को यहाँ पे मैक्सी लाइफ हॉस्पिटल में भी कार्डियोलॉजी प्रैक्टिस करता हूँ मैं यहाँ पे इंटरवेंशन करता हूँ और हम यहाँ पे कई सारे प्रोसीजर्स करते कार्डिया के रिलेटेड जैसे एनजियोपलास्टी एनजियोग्राफी और पेस मेकरस काफ़ी सारे प्रोसीजर्स करते हैं uh, आपने एक uh, महादेव जी का केस हैंडल किया है बहुत क्रिटिकल केस था जरा बताइए इस केस के बारे में गए हफ्ते हमारे पास एक सिक्सटी एट ईर ओल्ड जेंटलमैन आए थे महादेव सोना वाले नाम से uh, उनका केस ऐसा था कि वो जब आए थे तो एकदम लाइफ एंड डेथ सिचुएशन में आए थे उनका बीपी रिकॉर्डेबल नहीं था बीपी के लिए कई सारी मेडिसिन चलाने के बावजूद बी पी रिकॉर्डेबल है था चेस्ट पेन था वेंटिलेटर पर गए थे जो बाईपैप मास्क होता है जो हाफ वेंटिलेटर था उस मोड़ पर थे और फिर हमने ऐसे सिचुएशन में मतलब वो इतना भी स्टेबल नहीं था कि मैं उनको मूव करके कार्डिय कैथलैब पे लूँ पर फिर मैंने एक डिसीजन लिया कि हम अगर कार्डियोलॉजिस्ट ऐसे ही पेशेंट को देखते देखते जाने थे दे तो फिर हमारा यूज़ किया मैंने बोला रिस्क है तो हम रिस्क लेंगे क्योंकि हम हमारा इंटेंशन है पेशेंट बचाना तो हमने रिस्क लेके पेशेंट को आई से कार्डिया टेबल पर लिया कैथलैब में लिया विथ ऑल द सपोर्ट एंड वेंटिलेटर फिर हमने उनका एनजियोग्राफी किया मैं आपको उनका एनजियोग्राफी दिखाता था ये जो एनजियोग्राफी में मैं दिखा रहा हूँ आपको ये जो इनकी मेन नस है यहाँ पे मैं आपको तो दिखाता हूँ ये जो ये जो सबसे मेन नस है ये वाली नस ये वाली नस जो है वो सबसे बड़ी नस होती है और ये नस के शुरू में ही इनको खून की गाट जम गई थी जो ऑलमोस्ट आर्टरी को हंड्रेड परसेंट बंद की थी इसे एल कहते हैं ये वाले जगह पे और ये ऐसे जगह पे थी ये घाट कि ये खून की गाट थोड़ी भी सड़क के अगर पीछे आएगी तो ये वाली भी नस बंद हो जाएगी और पेशेंट का ऑन टेबल डेथ हो सकता है तो ऐसे चीज़ में अगर हम स्टेंट करते तो वो जो खून की गाठ है वो पीछे खिसक के बाकी नलियों में भी जाके फंस सकती थी तो फिर टेबल पे डिसीजन लेना बहुत क्रिटिकल था कि ये पेशेंट में क्या करना है अगर हम स्टैंड करते तो शायद वो ज़िंदा नहीं बचते क्योंकि वो क्लॉट उड़ के बाकी और नसों में जाके फंस सकती थी तो हमने एक स्पेशल टेक्नोलॉजी रहती है उसे थ्रोम्बस्टर बोलते हैं थ्रोम्बो सक्शन बोलते जैसे घर की वैक्यूम क्लीनर होती है उसी तरह हमारे मेडिकल इक्विपमेंट में एक थ्रोम्बस्टर नाम की एक छोटी माइक्रो कैथेटर होती है वो भी एक वैक्यूम क्लीनर जैसे ही काम करती है तो वो छोटी इतनी छोटी नली होती है कि वो हार्ट के खून के नसों में जाती है तो ये पूरे नस में हमने वो थ्रोम्बस नाम की कैथर के वो पूरा थ्रोम्बस जो होता है वो सक कर के निकाला और टेबल पे जैसे ही सक किया उनका ई नॉर्मल होना चालू हुआ थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे बी बढ़ना चालू हुआ फिर हमने पूरा उसको तीन चार बार सक्शन करके पूरा क्लीन जब आर्टरी पूरा थ्रोम्बस फ्री हो गया तो हमने उसको थ्रोम्ब एकदम वापस क्लॉट ना बने उसके इंजेक्शन चालू करके उनको आई में शिफ्ट किया और हमने उसमें स्टैंड नहीं करने का डिसीजन लिया और आज जब हम पेशेंट को देख रहे हैं कि हमारा पेशेंट चल के घर जाने के लिए रेडी है तो टुडे वी लुक बैक दैट हमने जो डिसीजन लिया बहुत सही लिया था और हम मतलब बिना स्टैंड के भी उनको इतना अच्छा रिज़ल्ट दिया अगर ये कुछ सिचुएशन ये स्पेशल केस है जहाँ पर अगर हम स्टैंड करते तो शायद पेशेंट का डेथ होता क्योंकि वो खून की गाठ उड़ के दूसरी जगह पे चली जाती इतने खून के तो इसमें हमने थ्रोम्बोसक्शन नाम का टेक्नोलॉजी उसके मैं आपको दिखाता था थ्रोम्बोसक्शन करने के बाद कैसा था ना तो ये देखिए ये खून की गाठ थी इस नस में यहाँ पे ये पूरी तरह से निकल गई है अपरा थ्रोम्बस ये पूरी खून की गाठ थी इस नस में तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये पूरा थ्रोम्बस हमने वैक्यूम क्लीनर से निकाल दिया और काफ़ी हद तक क्लियर हुआ और जो छोटा मोटा ये बच गया था रेसिडल वो बाकी इंजेक्शन से क्लियर होता है तो इस तरह से हमने ये पेशेंट को ट्रीट किया और आज ये पेशेंट करीबन पांच प्रकार के इंजेक्शन पे थे जिससे उनका बीपी सपोर्ट होता सभी इंजेक्शन भी बंद हुए वो वेंटिलेटर से भी बाहर निकले आज आई से वार्ड में शिफ्ट हुए और हम एक दो दिन में उनको डिस्चार्ज करने वाले आज वार्ड में चल रहे फिर रहे खुद से बाथरूम जा रहे सब काम अपना खुद से कर रहे तो ये वन ऑफ द स्पेशल केसेस था जो मुझे आपको बता है। आप एक हार्ट स्पेशलिस्ट है तो आप बताइए कि इस तरीके से बीमारी न होने के लिए लोगों ने किस तरीके से अपनी लाइफ जीनी चाहिए आजकल के अर्बन लाइफस्टाइल में और डिजिटल एरा में स्ट्रेस एक नंबर वन कारण होता है मेजरली हार्ट और स्ट्रोक प्रॉब्लम्स ब्रेन के स्ट्रोक्स के लिए तो मेजरली आपका नींद पूरा होना चाहिए सेकंड आपका डाइट होता है डाइट में आजकल लोग कहीं से भी कुछ भी उठा के जंक फूड या इजी टू रेडी टू ईट फूड खाते वो आपको अवॉइड करना है आपको होम मेड फूड यूज़ करना है डीप फ्राइड आइटम्स अवॉइड करना है प्रॉपर स्लीप लेना है प्रॉपर न्यूट्रिशन करना है और उसी के साथ साथ आपको आपके खुद के बॉडी के लिए एक पर्टिकुलर एक्सरसाइज टाइम निकालना होता है दिन में कम से कम हाफ़ एन आवर टाइम निकालना होता है आई एम श्योर ये बहुत कम लोग करते हैं इंडिया में उनको लगता है कि हम प्लेटफॉर्म पे चल रहे भाग रहे दौड़ रहे ट्रेन पकड़ रहे उसी में अपना एक्सरसाइज होता है ऐसा नहीं होता है ये आप काम पे जा रहे हो आप प्लेटफॉर्म पे सीढ़ी उतर रहे हो चढ़ रहे हो वो एक्सरसाइज नहीं होता है उसके अलावा आपको डेडिकेटेडली हाफ एन आवर टाइम निकालना है एक्सरसाइज़ के लिए भले सुबह में या शाम में शुरू ब्रिस्क वॉकिंग से करिए धीरे धीरे उसको जॉगिंग पर लेके आ सकते हो और एक योगा भी बहुत अच्छा होता है पीपल कैन रिजॉर्ट टू योगा ऑल्सो तो ये सब चीज़ें अपने लाइफ में मॉडिफिकेशन करना होता है और हर एक पेशेंट को जो फोर्टी या फिफ्टी प्लस में जाता है उनको रूटीनली एक बार साल में कोलेस्ट्रॉल की चेकअप करानी चाहिए ट्रेडमिल जो पट्टे पे भाग के जो ई सी निकालते हैं ट्रेडमिल स्ट्रेस टेस्ट करानी चाहिए ये सब चीज़ें रूटीन इवेल्यूशन करने से क्या होता है कि हमें ये जो हार्ट की बीमारी है बहुत इनिशियल स्टेज में पकड़ में आती है और हम ऐसे मेजर अटैक आने से उसको प्रिवेंट कर सकते हैं आगे की जांच करके uh, सर कुछ गलती रिजनेबल तो हार्ट की देखो हार्ट डिजीज पहली बात है बिना आदतों के डायबिटीज़ पेशेंट्स में बहुत कॉमन है तो आपको डायबिटीज़ प्रॉपर कंट्रोल करना है और जैसे आप आदतों की बात बोले हैं तो आदतों में सबसे मेजर होता है टोबैको जिसे स्मोकिंग बोल सकते हैं या फिर जो तो तम्बाकू अपन खाते या खैनी तम्बाकू गुटखा ये सब चीज़ें बहुत नंबर वन कॉज़ होती है हार्ट के प्रॉब्लम ना कि बल्कि हार्ट की प्रॉब्लम बल्कि स्ट्रोक और पैरालिसिस की प्रॉब्लम के लिए वो सब चीज़ें जो होती है उसके अपन सेवन करने से खून गाढ़ा हो जाता है खून गाढ़ा हो जाता है और हर खून के नसों में जो एथेरोस्क्लेरोसिस की प्रोसेस होती है जो गाढ़ चर्बी की गाढ़ बनती है वो प्रोसेस को दुगना या तिगना स्पीड से बढ़ाता है और ऐसे कम एजेस में मे आजकाल हैं की तीस बावीस पच्चीस साल के लोगों को भी हार्ट आता है ये सब इसी कारण कसे व्यसन के वज़े से तंबाखू गुटखा खैनी तुमच्या रुग्णालयाने उत्तम तुम्ही उल्हासनगर वासिया काय समजायचं मॅक्सिलाइफ हॉस्पिटल उल्हासनगरमध्ये के बी रोडवर आहे जे की सेवन्टी बेडेड आहे आणि आपल्याकडे एम डी टेन फिलिप्सी कॅथलॅब आहे ज्याच्यामध्ये आपल्या उल्हासनगर शहरातील नामांकित व्यक्तिमत्व महादेव सोनारे साहेब संस्थाचालक माजी नगरसेवक एक उत्तम ज्यांनी आजपर्यंत लोकांना सहकार्य केले यांना अचानकपणे दोन ते तीन दिवसापूर्वी हृदयाचा मोठ्या प्रमाणात अटॅक आला होता त्याच्यामध्ये त्यांची अतिशय क्रिटिकल परिस्थिती होती ज्याच्यामध्ये बी पी त्यांचा लागत नव्हता ते सकाळी पाटे, पाटे चार वाजता हॉस्पिटलमध्ये आले आणि तेव्हा त्याच टायमाला आमचे डॉक्टर नितीन रेड्डी जे कार्डिओलॉजिस्ट आहेत त्यांनी त्याच मुवमेंटला येऊन त्यांची अँजिओप्लास्टी केली जी की अत्यंत किसकट स्वरूपाची प्रोसिजर होती त्यांचा ब्लॉक जो होता तो अत्यंत किसकट होता जो रेग्युलरपेक्षाही वेगळ्या प्रकारे असतो ह्याच्यामध्ये पेशंटच्या जीवाला धोका खूप प्रमाणात होता पण टाईमवर प्रोसिजर झाल्यामुळे पेशंटचा जीव आम्ही वाचू शकलो अशा प्रकारे उल्हासनगरमध्ये भरपूर सारे व्यक्ती समाजासाठी काम करत असतात पण त्याचबरोबर ते हेल्थकडे दुर्लक्ष करतात पण उल्हासनगरच्या प्रत्येक शहरवाशासाठी प्रत्येक समाजामध्ये काम करणाऱ्या व्यक्तीसाठी त्यांच्यासोबत त्यांच्या हेल्थचं रक्षण करण्यासाठी त्यांच्या हेल्थला त्यांचा जीव वाचवण्यासाठी मॅक्सिलाईफ हे उल्हासनगरवाशियांसोबत कायमस्वरूपी उभा आहे कुठल्याही परिस्थितीत पेशंट असेल कितीही सिरियस असेल तरी पण मॅक्सिलाईफ प्रामाणिकपणे त्याला वाचवण्याचा पूर्णपणे प्रयत्न करेल विशेष म्हणजे सात दिवसांपूर्वी मृत्यूशय्यावर असलेले समाजसेवक महादेव सोनावणे यांना त्यांच्या पायावर घरी चालत जाताना मला पाहून मला डॉक्टर असल्याचा अभिमान असल्याचं नितीन रेड्डी यांनी सांगितलं महादेव सोनावणे यांनी डॉक्टरांचे मनापासून आभार मानलेत मी महादेव सोनवणे वीस तारखेला मला अस्वस्थ वाटल्यामुळं मी क्रिटिकेअर हॉस्पिटलमध्ये सुरुवातीला प्रयत्न केले आणि त्याच्यानंतर मी मॅक्स मै, मॅ मॅक्स लाईफमध्ये आमच्या सहकारी विशेषतः शिवाजी रगडे यांनी या ठिकाणी आणून बेडची वगैरे व्यवस्था केली याच्यामध्ये मला एक गोष्ट जाणवली या हॉस्पिटलमध्ये की या ठिकाणचा जो मेडिकल स्टाफ आहे या ठिकाणच्या ज्या ज्या नर्सेस आहेत त्यांच्याकडे आलेल्या पेशंटला त्या अतिशय आपलेपणाने आणि पेशंट आपलासा समजून तो लवकरात लवकर बरा कसा होईल याच्याकडे त्यांचं जाणीवपूर्वक लक्ष असतं आत ती त्यातली त्यात महत्त्वाचं म्हणजे ज्यांनी माझ्या हृदयाचं ऑपरेशन केलं ते नितीन रेड्डी यांनी अतिशय क्रिटिकल असा माझ्या शरीरामधला जो ब्लॉकेज होता तो यशस्वीरित्या काढला आणि त्याच्यामुळं ते आणि त्यांची टीम आत योग्य तेच पात्र आहेत आणि त्यांच्याकडून असेच अनेक चांगले कार्य घडवत अनेक लोकांचे जीव त्यांच्याकडून वाचवत अशी शुभकामना मी व्यक्त करतो आणि हॉस्पिटलचे जे इंचार्ज आहेत गुप्ता साहेब त्यांचे आजच्या घडीला मृत्यूशी दोन हात करणाऱ्या डॉक्टरांची खरोखरच समाजाला गरज आहे ब्युरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्हासनगर श्री साई समर्थ ज्योतिषालय अँड फार्मिस्ट पंडित टी एस भट्टर गुरुजी अनेक राजकीय नेता, नेता सिनी उद्योगपति गुरु जी ऐसी परिहार लेके संतुष्ट है हस्तरेखा जन्म, जन्म कुंडली फोटो देखकर आपका जीवन, जीवन का संपूर्ण भविष्य बताते हैं मानसिक कष्ट मानसिक, मानसिक चिंता गृह दोष विद्या धन गृह पीड़ा राजनीतिक शारीरिक पीड़ा विवाह न होना कोर्ट केस प्रेम विवाह लक्ष्मी जी की कृपा संतान सुख विदेशी यात्रा व्यापार प्रगति नौकरी जमीन घर खर खरीदी और भी अनेक समस्याओं को निवारण करते हैं श्री साई समर्थ के पूजा के द्वारा गुरु जी सर्व समस्याओं को शत प्रतिशत संपूर्ण परिहार करते हैं आपकी एक समस्याओं को गुप्त रखा जाएगा गुरु जी को आज ही आकर मिलिए मिलने का समय सुबह दस बजे से रात आठ बजे तक खायम पत्ता श्री साई समर्थ ज्योतिष्यालय पंडित टी एस भट्टर गुरु जी राम मारुति रोड राजमाता वड़ापाव बाजू में थाने मुंबई मोबाइल नंबर सेवन सेवन जीरो नाइन टू एट टू नाइन डबल सिक्स ताजा घड़ा सा न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन क्लिक करा